दोस्तों आज बबलू भैया अपने हॉलैंड ट्रैक्टर को उठाते हैं और ट्रैक्टर की ट्रॉली में ड्राम पाइप और फसल के अंदर दबाई खींचने वाली मशीन को रख लेते हैं और निकल जाते हैं खेत की और यहाँ पर खेत में पानी भरा हुआ था। बबलू भैया पानी में से ट्रैक्टर लेकर जा ही रहे थे, तभी यहाँ पर ट्रैक्टर मिट्टी के अंदर फंस जाता है। बबलू भैया मदद के लिए अपने जॉन धीर ट्रैक्टर को बुलवाते हैं और चैन को ट्रैक्टर से अटैच कर निकालने की कोशिश करते हैं, पर जॉन धीर ट्रैक्टर भी फंस जाता है। फिर मदद के लिए स्वराज ट्रैक्टर को बुलाया जाता है, पर स्वराज ट्रैक्टर भी मदद करने के चक्कर में फंस जाता है। अब ट्रैक्टरों को निकालना बहुत मुश्किल था। इस बार बबलू भैया मदद के लिए अपने बेस्ट ट्रैक्टर महिंद्रा को बुलाते हैं। क्या महिंद्रा ट्रैक्टर इन ट्रैक्टर को निकाल पाएगा? जानने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर देना। दोस्तों महिंद्रा ट्रैक्टर एक ही रेस में तीनों ट्रैक्टर को बाहर निकाल देता है।